वर्तमान का सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा रोजगार ना मिलना या फिर रोजगार ना होना। जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ज्ञान मंत्रा में। मैं हूँ रैना। फ्रेंड, इस मुद्दे को लेकर मोदी रोजगार दो ट्विटर अभियान चलाया जा रहा है। ऑल स्टूडेंट्स ऑल टीचर्स साथ आए इस मुहिम में 25 फरवरी सुबह 11 बजे, क्योंकि स्टूडेंट्स हैं तभी शिक्षक हैं। फ्रेंड, इस ट्विटर अभियान की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि आज के समय का स्टूडेंट बहुत परेशान और हताश है गवर्नमेंट की रोजगार ना देने की मंशा से और करप्शन से। क्योंकि एक सरकारी नौकरी का सपना पूरा करने के लिए एक स्टूडेंट दिन रात मेहनत करता है, उसकी फैमिली दिन रात यही सपना देखती कि उनके बच्चों का सपना पूरा हो, और स्टूडेंट भी दिन रात मेहनत करते हैं। बट एटलीस्ट होता क्या है, यही होता है कि रिजल्ट आउट हो जाता है या पेपर कैंसिल हो रहा है या फिर एक भर्ती पूरी होने में सालों लग जा रहे हैं। इससे छात्र हो रहे हैं डिप्रेशन में, और वो कोई भी गलत कदम उठाने से पीछे नहीं हट रहे हैं। फ्रेंड, इसी सिस्टम की विसंगति दूर करने के लिए ही ये ट्विटर अभियान चलाया जा रहा है। तो फ्रेंड, आप सभी साथ आएँ इस ट्विटर अभियान में। जय हिंद दोस्तों।